ये जी हमने बकरियों का फार्म बनाया हुआ है छोटा सा। जिसमें 60 बकरी भेड़ें हैं, ये 14 भेड़ें हैं। छोटा सा फार्म। ये जिसने है ना दूध लेने आया। चलो अंदर। पकड़ पकड़ बकरियाँ दाग लगी। हाँ सही डिसिप्लिन में बैठी हैं। ये जी कुर्बानी के ले ले। कितना सारा ही कितना आया? आज मिल गया फटाफट। हवा हो गया। आए आए चेक कर। ये जी दूध स्नैन ले आया। छोटू साहब ले ला कुर्बानी ला के। बस ये दूध ले आए हम।